एक स्किल की मदद से मैंने सिर्फ 13 साल की उम्र में अपना एक छोटा सा पीसी सेटअप बिल्ड किया, वो भी सिर्फ 7 महीनों के अंदर। वो स्किल है भाई वीडियो एडिटिंग। अब भाई वीडियो एडिटिंग का नाम सुन के भाई भाग मत जाना, क्योंकि आई नो कि मार्केट में अभी भाई स्किल काफी ज्यादा ओवररेटेड हो चुकी है। मार्केट में एडिटर्स की कमी नहीं है, कमी है तो भाई ढंग के एडिटर्स की। अभी सब लोग 2 दिन वीडियो एडिटिंग सीख के फ्रीलांसिंग स्टार्ट कर दे रहे हैं, और जब उनको भाई ढंग का क्लाइंट नहीं मिल रहा तब वो लोग बोल रहे वीडियो एडिटिंग में ज्यादा कॉम्पिटिशन है, वीडियो एडिटिंग में पैसे नहीं। तो अगर तुम लोग सच में वीडियो एडिटिंग से पैसा कमाना चाहते हो तो मुझे अपना पोर्टफोलियो डीएम में शेयर कर दो, तुम सब लोगों को पर्सनली गाइड करूंगा। तुम सब एडिटर्स को मैं अपने इंस्टाग्राम में ऐड कर लूंगा और सबको काम दूंगा, बस मेरे ऊपर भरोसा रखना।